हेलो गाइस, आज मैं आप लोगों को हिकअप्स यानी हिचकी के बारे में कुछ बताने जा रहा। तो स्टार्ट करते हैं। समटाइम्स व्हेन वी ईट फास्ट और टॉक while eating the food particles enter into the windpipe instead of the food pipe esophagus। यानी कि कभी कभी हम जब तेजी से खाना खाते हैं या खाते समय बात करते हैं तो भोजन के कण भोजन नाली ग्रास नली के बजाय श्वास नली में प्रवेश कर जाते हैं। दिस पुल्स डाउन द डायफ्राम विथ अ फोर्स। यह डायाफ्राम को बल के साथ नीचे खींचता है। द एयर प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग दिस जर्क पासेस थ्रू द वोकल कॉर्ड्स एंड प्रोड्यूसेस अ हिकअप साउंड। इस झटके के दौरान उत्पन्न हवा यंत्रों से होकर गुजरती है और हिचकी की ध्वनि पैदा करती है। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा। धन्यवाद।